It's fully valley of flowers, guys. See the background. In Gulmarg, you can find a lot of wild horses, untrained horses and trained horses as well. We are going to find one trained horses. मेरा नाम है इम्तियाज भाई. इम्तियाज और ये सिकंदर. मैं थोड़ा दे दूं? हाँ दे दो. ओके सिकंदर. और इधर से आप गुलमर्ग से? गुलमर्ग से. आपका घर और गांव किधर है भाई? गांव नीचे है, घर भी नीचे है. घर भी नीचे. इधर से और थोड़ा नीचे? नहीं, यहाँ से नीचे जाना पड़ता है. 30 किलोमीटर नीचे हम रहते हैं. 30 किलोमीटर. ठीक है. सर डेली आप आ रहे जा रहे हैं? डेली आ रहा है जा रहा है. घोड़ा में? घोड़ा. ठीक है. So guys, this is Imthiyaz bhai. He is having his ghoda here. He is a horse rider. Yeah. So आप गुलमर्ग आ रहे हैं? Meet Imthiyaz bhai. You can take सिकंदर and you can go for a ride. भाई इधर 1 घंटे के लिए कितना? 1 घंटे के लिए 400 रुपये. 400. ठीक है. So कितना दूर वो आप जा रहे हैं? मर्जी है. 1 घंटे में कहाँ तक जाएगा? ठीक है. चिल्ड्रन पार्क जा सकता है, महाराजा पैलेस जा सकता है. हाँ. गंडोला लिफ्ट तक जा सकता है, आराम से आ सकता है. ठीक है. और स्ट्रॉबेरी गार्डन है? हाँ स्ट्रॉबेरी गार्डन है. चेरी गार्डन है? चेरी गार्डन है. ओके ठीक है. अरे अरे ये अच्छा है भाई. ये हासिल अच्छा है कि ठीक है. चले. So guys, we started horse riding with Sikandar or Imthiyaz bhai. So we will be going for an hour. We will be taking different ride, slow ride, fast ride. So we will go around this whole Gulmarg one round. ठीक है guys. So I will give Imthiyaz bhai का phone number ये वीडियो का नीचे. So whoever coming to Gulmarg, first call Imthiyaz bhai or Ahmed bhai. ठीक है. And Sikandar is very cute and very strong. So you will be having an awesome ride. Let's start. So all ups, downs, everything it goes very nicely. For me, handling this mobile and Ghoda is the challenge. Otherwise, I am used with Ghoda. Oh, not a problem. Okay. Oh. जाओ सिकंदर, जाओ भाई. So we are going good one. प्योर हॉर्स गाइस. ये पोनी नहीं है, ये पूरा ये पक्का घोड़ा है ये. और ये इसका एज क्या है सर? 5 साल का. 5 साल. ओके. सो एंड दिस इज अ 5 years घोड़ा. घोड़े का जो ट्रेनिंग लग रहा है ना, हाँ वो यहाँ मैदान में होते हैं. ओके ठीक है. फिर इनको सिखाते हैं, मैट्रिक पास करते हैं. हाँ. जिस तरह एक टीम को संभाल के ऊपर लेके जाता है. हाँ ठीक है. बर्फ पे. हाँ. बर्फ से वापस लेके आता है. जिगजैग वाला रास्ता है. संभालता है घोड़ा. हाँ ठीक है. तो ये ट्रेनिंग इसको 2 साल से चलता है. 2 साल के ऊपर से ये ट्रेनिंग चलता है. Oh, ठीक है. So guys, you are going to see Sikandar like jumping in the water or whatever terrain it is. ठीक है. Whether it's pit or river or whatever terrain it is, Sikandar goes very easily, and you can see a calf. ये क्या भाई 6 month है क्या? ये बच्चा है. हाँ. चलते ये भी बन जाएगा ट्रेनिंग वाला घोड़ा. ठीक है. So after 2 years का ट्रेनिंग यही मैदान में देते हैं. So after 2 years का ट्रेनिंग it really goes well.
कल मगर करने वाला पूरा शॉट आज जा रहा हूं कहीं नहीं जाएगा इसका पता है ज्यादा ये जंगली घोड़ा है ये ज्यादा पसंद करता है पहाड़ों में से ओ ये जंगली घोड़ा है ना स्टार्ट किया हाँ? अच्छा स्टार्ट किया अच्छा। मैं टाइट कर रहा हूँ हाँ। आप वीडियो हाय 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 सिकंदर चलो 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 लगाम ढीला छोड़ो थोड़ा ढीला छोड़ो थोड़ा आप इधर आ जा भाई थोड़ा फेस कवर करना टेक ऑन फोटो यार टेक ऑन वीडियो सिकंदर स्टाइल उसको मालूम है किधर रुकना चाहिए इसको Oh, thank. भाई वहां से फास्ट आओ I had an awesome trip with Sikandar, guys. It's just a 5-year-old horse, but it's so sweet. I had a very great time.